तो हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल। आई होप आप सब बढ़िया होगे। तो सबसे पहले हैप्पी मकर संक्रांति। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा अपने कीबोर्ड के बारे में, पूरा रिव्यू दूंगा और उसके स्पेसिफिकेशंस और उसमें क्या क्या फीचर्स इंक्लूड होते हैं और आपको वो लेना चाहिए या नहीं। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आइए देखते रहेगा। ये तो देखो भाई, आज इस कीबोर्ड के बारे में बात करने वाले हैं जो कि आता है कॉस्मिक बाइट की तरफ से CVGK165। तो सबसे पहले इस कीबोर्ड के स्पेसिफिकेशंस बता देता हूँ, उसके बाद इसकी लाइटिंग दिखाऊंगा, उसके बाद आपको मैं बताऊंगा कि आपको लेना चाहिए। ठीक है, तो सबसे पहले जो इसका ओवरऑल लुक है वो काफ़ी अच्छा है। और सबसे पहले इसमें आती है कॉस्मिक बाइट की ब्रांडिंग फ्रंट में, और इसका जो पूरा ये फ्रंट फेस है पूरा मेटल है। ठीक है, ताकि ये बहुत हैवी हो जाता है और ये ना मेटल होने की वजह से बेंड भी नहीं होता। और जो इसका दूसरा बताता हूँ, इसकी जो की स्टेबिलिटी है वो काफ़ी अच्छी है, काफ़ी अच्छी मिल जाती है। तो आपके की जो एक्सपीरियंस है कीबोर्ड के साथ वो काफ़ी अच्छा रहेगा। तो इसके बैक साइड में बताता हूँ, और इसके बैक साइड में आपको 2 विंडोज मिल जाएंगे ताकि जिसको इंक्लाइन चलाना हो मेरे कीबोर्ड को वो भी चला सकता है। और बैक साइड में प्लास्टिक बेल्ट और प्लास्टिक बेल्ट के अलावा इसमें जो है आपको मिलेगा 4 रबड़ पैड्स मिल जाएंगे ताकि ये अपनी जगह पर स्टिक हो जाए जहाँ भी आप इसको रखोगे और यूज़ करोगे, तो आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। फिर उसके बाद मैं आपको बताता हूँ इसमें जो आपको केबल मिलती है, तो केबल आपको पूरी ग्रेडेड केबल मिलेगी, ग्रेडेड वायर है, फुल ग्रेडेड। ये वायर जल्दी मतलब टूटती नहीं है। और इसमें जो आपको डाटा अटैच मिलेगा वो मिलेगा, काफ़ी अच्छा है। गोल्ड प्लेटेड नहीं है लेकिन अच्छा है, ठीक है। इसके बाद में आपको आगे बढ़ता हूँ इसकी लाइटिंग के बारे में बताता हूँ, इसमें कितने मोड्स है बताता हूँ। तो देखो भाई, अब इसकी स्पेसिफिकेशंस के बारे में बता देता हूँ। तो जैसे बताया था कि ये 60% कीबोर्ड है, तो इसमें आपको टोटल 87 कीज़ मिलेगी। और जो इसका वेट है मेटल की वजह से 760 ग्राम्स, तो थोड़ा सा हैवियर साइड हो जाता है। और इसमें 87 कीज़ में इंक्लूड है फंक्शन कीज़, जो कि जिनके अलग अलग फंक्शन है, जो आप फंक्शन कीज़ के साथ इनको ऑपरेट कर सकते हो। प्ले, पॉज और फॉरवर्ड बैकवर्ड, कैलकुलेटर, सर्च, ईमेल, तो आप ये सब फंक्शन की के साथ ऑपरेट कर सकते हो। और इसमें जो LEDs के मोड आते हैं वो 11 LEDs मोड है इसमें। और इसमें एक और हिडन फीचर है जो आपको इस वीडियो के एंड में बताऊंगा। और जो इसका पोलिंग रेट है वो 1000 हर्ट्ज है, मतलब कि स्पीड काफ़ी अच्छी है इसकी। जब आप गेम खेलोगे तो आप इसको बहुत ज़्यादा इस्तेमाल में ले सकते हो, मतलब कि गेमिंग में बहुत अच्छा क्यों है, क्योंकि इसमें मिलती है आपको फुल की एंटी घोस्टिंग। तो एंटी घोस्टिंग क्या होता है कि मतलब आप गेम खेलते टाइम बहुत सारी कीज़ एक साथ प्रेस करते हो, तो उसमें आपको हेल्प करता है। कोई कीबोर्ड क्या होता है कि अगर आप W दबा रहे हो, अगर आपने A दबाया तो वो वर्क नहीं करेगा। तो इसमें क्या है, ये सब वर्क करेगा। मैं आपको एंटी घोस्टिंग का एक टेस्ट भी दिखा देता हूँ। हाँ, तो ये सब हो गया। अब इस कीबोर्ड की LED मोड्स बता देता हूँ सारे, ठीक है। तो आप इसके कीबोर्ड के फंक्शन कीज, और सबसे पहला जो मोड होता है फंक्शन प्लस इंसर्ट की दबा के आप इसका पहला मोड चेंज कर सकते हो। जो पहला मोड आता है उसका ब्रीदिंग मोड, तो ब्रीदिंग मोड आप देख सकते हो। फिर उसके बाद दोबारा से फंक्शन प्लस इंसर्ट प्रेस करोगे तो कुछ ऐसा आएगा, मतलब मूविंग लाइन। फिर उसके बाद दोबारा से फिर ऐसे ही आप अलग अलग मोड कर सकते हो, मैं आपको सारे मोड दिखा दूँगा। फिर उसके बाद जो आता है इसमें फंक्शन प्लस डिलीट की से आप कोई भी पैटर्न का अपने अकॉर्डिंग कलर चेंज कर सकते हो। डिलीट की से आप कलर कोई भी जो आपको कलर चाहिए किसी भी मोड में एक पर्टिकुलर कलर के लिए आप चेंज कर सकते हो फंक्शन प्लस डिलीट। उसके बाद और एक और है, इसमें आप ब्राइटनेस भी एडजस्ट कर सकते हो फंक्शन प्लस अप एरो और डाउन एरो, तो आप 7 लेवल की इसमें ब्राइटनेस एडजस्ट कर सकते हो।
उसके बाद आता है फंक्शन, देन ये डायरेक्शन आप चेंज कर सकते हो अपने किसी भी पैटर्न की, फंक्शन प्लस लेफ्ट या राइट एरो से। और उसके बाद जो इसमें गेम मोड है तो आप इसको कैसे यूज़ कर सकते हो, फंक्शन प्लस आप अगर आप वन को अगेन प्रेस करोगे तो इसमें करीब सिक्स अलग अलग गेम मोड है। फिर उसके बाद जो मैंने आपको बताया था एक हिडन फीचर के बारे में, तो उसके बारे में लास्ट में बताऊंगा। तो और इसमें एक और जो फीचर है, आप इसको फंक्शन प्लस ESC की को अगर 3 सेकंड तक प्रेस करोगे तो ये कीबोर्ड रिबूट हो जाएगा। और इसके बारे में कुछ और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप उनकी वेबसाइट पर जा सकते हो, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। और उसके बाद क्या है, इसका एक हिडन फीचर जो था, इसमें आपको 3 लेवल की डायनेमिक वो मिल जाएगा, 3 लेवल का डायनेमिक लाइट मिल जाएगा। इसमें क्या होगा, अगर आप फंक्शन प्लस होम की को एक बार प्रेस करोगे तो आप जिस की को दबाओगे वो की पे लाइट आएगा। देन आप अगर उसको सेकंड बार प्रेस करोगे फंक्शन प्लस होम की को, तो एक पर्टिकुलर रो उससे पूरा लाइट आएगा। जब आप किसी भी रो का एक पर्टिकुलर बटन दबाओगे, देन थर्ड बार अगर आप दबाते हो तो उसमें क्या होगा, अगर आप एक की प्रेस करोगे तो वहाँ से लाइट शुरू होकर पूरे कीबोर्ड तक लाइट जाएगी। तो यही थे कुछ इसके स्पेसिफिकेशंस। अच्छा, इस गेमिंग और मैकेनिकल कीबोर्ड की स्पेसिफिकेशन, तो इसमें मैंने आपको क्या क्या बताया, इसमें 11 मोड्स हैं और 3 डायनामिक्स मोड है, और इसको आप रिबूट कर सकते हो और इनकी वेबसाइट से आप इनको अपने अकॉर्डिंग इसको एडजस्ट कर सकते हो। तो यही थे इसके कुछ फीचर्स। नाइस। तो अब मैं आपको बताता हूँ आपको ये लेना चाहिए कि नहीं। देखो भाई, तो सबसे पहले जो आता है इसका प्राइस पॉइंट, तो प्राइस इसका लगभग मेरे को पड़ा था 2200, जो कि मतलब आम कीबोर्ड जो एक सस्ते कीबोर्ड भी आते हैं मैकेनिकल और गेमिंग कीबोर्ड, तो उनके स्विचेस जो क्या होते हैं ओरिजिनल नहीं होते हैं स्विचेस, और उनके कीबोर्ड भी जो होते हैं काफ़ी फ्लेक्सिबल होते हैं। तो ये काफ़ी टफ है और काफ़ी अच्छा है गेमिंग के पर्पज़ से और कोई भी अदर पर्पज़ से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा। और जब इसको आपको तभी फायदा जब आप कहीं कोई सेल के टाइम हो, और तो आपको इसको काफ़ी चीप प्राइस में आपको पड़ जाएगा। तो यही थे कुछ इसके स्पेसिफिकेशंस और मतलब पूरा रिव्यू मेरा जितना भी मैंने इसको यूज़ किया अभी तक। तो ये कीबोर्ड भाई मेरे को अभी तक बहुत पसंद आया। मैंने जब लिया तो 2300 को काफ़ी महंगा पड़ा था, लेकिन अच्छा था। लेकिन अभी तक मतलब उस प्राइस पॉइंट के हिसाब से काफ़ी अच्छा टिका हुआ है। मेरे हाथ से 2-3 बार गिरा भी है टेबल से, लेकिन फिर भी जो इसकी मेटल बॉडी है काफ़ी अच्छी है। तो मैं तो भाई आपको रिकमेंड करूँगा। बाकी मैं इसका डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूँगा, अगर आपको बाय करना हो तो आप इसको चेकआउट कर सकते हो। और जो इसका वेबसाइट का लिंक है वो भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से आप एडजस्टमेंट करना चाहते हो तो आप कर सकते हो। ठीक है, इस वीडियो के लिए इतना ही। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको अगर आपको स्पीकर भी लेना हो तो मैंने उसका भी रिव्यू डाला हुआ है, आप वो भी चेकआउट कर सकते हो मेरे चैनल से। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही, ज़्यादा लंबी नहीं होगी। ओके, बाय।